फिल्मों में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, चलिए जानते हैं। नंबर 1, फिल्मों में जो हड्डियां टूटने की आवाज आती है वो असल में सब्जी तोड़ने की आवाज होती है। नंबर 2, फिल्मों में जब थप्पड़ मारते हैं तो वो असल में चप्पल पीटने की आवाज होती है। नंबर 3, फिल्मों में जो पटाखे की आवाज आप सुनते हो उसे कार को बैलून के ऊपर चला के रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 4, वहीं घोड़े की दौड़ने की आवाज को इस तरह नारियल से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 5, फाइट सीन का ये साउंड इफेक्ट असल में कच्चे मांस को मारकर बनाते हैं। नंबर 6, फिल्मों में जो लेजर की आवाज सुनाई देती है उन्हें ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है।